असलमकुम नागरीन मैं सैदाह आबिदी आपकी मेज़बान आज आपको दिल्ली के बारे में कुछ बताना चाहती हूँ दिल्ली नाम कुछ नया तो नहीं है किसी के लिए भी लेकिन इसके इसका वो दौर जब कि मैंने हिजरत की पाकिस्तान और मैंने आँख खोली उस माशरे में जिस माशरे में मेरे चारों तरफ कसीरुल सकाफती माशरा था अब मैं जैसे जैसे मैं बड़ी होने लगी वैसे वैसे मेरे दिल में जस्तजू ने सर उठाया और मैंने चाहा कि मैं इस माशरे को अंदर से देखूँ इसके रस्म व रवाज और इसकी बूद इसके लोगों की नया नया पाकिस्तान बना था चार छः साल हुए थे और मुझे बड़ी दिलचस्पी होने लगी थी इस माशरे से क्योंकि ये माशरा हमारे माशरे से जिसमें हम रह रहे थे उससे मुख्तल था ये इनको कहते थे कारखानदारी यानी कारखानेदार ये वो तबका था और जो कि कारखाने कारखानों से मुंसलिक था इसमें जो मेरे क़रीब में घराना था वो था सुनारों का जो सबसे पहली चीज़ मैंने देखी वो ये देखी कि एक बच्चा मैं भी हॉस्पिटल गई हुई थी अपनी वालदा के साथ और वो बच्चा भी आया हुआ था अपनी दादी के साथ उस बच्चे की दादी का कहना ये था कि इसको आप समझाइए डॉक्टर से कहा उसने दादी ने क्या समझाइए डॉक्टर ने पूछा तो उन्होंने कहा कि हमारे यहाँ पढ़ाने का रवाज नहीं है बच्चा जब थोड़ा सा पढ़ जाता है हिसाब करने सीख जाता है अलहे का एक दो तीन का तो फिर उसको स्कूल से उठा के कारोबार में लगाती हैं अब इसका बाप चाहता है कि इसे स्कूल में से उठा के कारोबार में लगाया जाए बच्चा आप समझ लीजिए मैं उस वक्त मुझे जैसा कि याद पड़ता है होगा तेरह चौदह साल का और बच्चा इंतहाई मुस्तरब था अभी तक मुझे याद है वो पहलू बदल रहा था बेचैनी से और उसने दादी से चुपके से कहा मैं पढ़ना चाहता हूँ दादो मैं पढ़ना चाहता हूँ दादो मुझे काम नहीं करना है ये मंज़र मेरे दिल पर ऐसा नक्श हुआ कि मुझे काफ़ी दिन तक इसने मुझे रखा अपने असर में और आज भी जब मैं सोचती हूँ तो वो मंज़र मुझे याद आ जाता है अब मैं आती हूँ दूसरी जानब ये था वक्त बदल गया मेरी शादी हो गई बच्चे हो गए अलहद और मैं अपने घर बार में मगन हो गई आ, लेकिन मैंने क्या किया, किया कि अपने समाज से हट के जीना चाहा तो मैंने अपने घर में ट्यूशन सेंटर खोल लिया उस ज़माने में ट्यूशन सेंटर पढ़ाना बड़ी वैसी बात थी ख़वातीन मुझे बड़ी तरस की निगाह से देखती थी कि क्या मेरा शोहर मुझे इतने पैसे नहीं देता है कि जो मैं वो कर सकूं अपना गुज़ारा कर सकूं और उनको ये नहीं इल्म था कि इल्म की अहमियत क्या है एक दिन की बात है एक लड़की मेरे पास आई अपनी वादा के साथ और उसने पूछा बज्जो कौन है मैं जग बज्जो थी और क्योंकि मेरे बहन भाई जो मेरा मैं पास था वो मुझे बज्जो कहते थे तो जब पढ़ने वाले बच्चों ने देखा कि मैं बज्जो कही जाती हूँ तो उन्होंने भी कह दिया हम टीचर नहीं कहेंगे बज्जो कहेंगे मैंने कहा जो दी चाहे कहो लेकिन पढ़ाई करनी है अच्छी सी तो वो लड़की आई अपनी माँ के साथ उस लड़की ने कहा कि बज्जो कौन है कहा तो मैं बज्जो हूँ तो उसने कहा कि मैं पढ़ना चाहती हूँ और मेरे यहाँ पढ़ाई का रवाज नहीं है मैंने माँ से बात की तो उन्होंने कहा हम कारखानदारी लोग हैं और हमारे यहाँ लड़कियों को तो बिल्कुल नहीं पढ़ाया जाता है मैंने तो चार पांच जमातें ही से पढ़ा दी हैं अपनी ज़ोरा ज़ोरी से अब ये आगे पढ़ना चाह रही है और इसका बाप कह रहा है ये स्कूल से ये स्कूल जाएगी तो मैं इसकी टाँगें तोड़ दूँगा अब मैं मकमें पढ़ गई मैंने कहा ठीक है तुम ऐसा करो कि मैंने कहा तुम क्या चाहती हो उसने कहा मैं मैट्रिक करना चाहती हूँ कम से कम तो मैंने कहा अच्छा ठीक है मैंने उसे उर्दू पढ़वाई उर्दू उर्दू का टेस्ट लिया और थोड़ा थो थो सा टेस्ट लेना था लिया उसके बाद मैंने कहा तुम तो मेरे पास आने लगो उसने कहा जब अबू वहाँ चले जाएंगे दुकान चले जाया करेंगे तब मैं आपके पास आया करूँगी मैंने कहा ठीक है और फिर मैं इस तरीके से उसे पढ़ाने लगी यहाँ तक कि मैंने उसे नाइन्थ क्लास की मैंने खुद रजिस्ट्रेशन करवाई खुद उसे सारी तैयारी करवाई और फिर मैं उसको लेकर गई अब लेकर कैसे जाते क्योंकि ताकि छुपे रहते पाप से तो मैंने कहा मैं अपने लिए बुरका लेती हूँ तुम अपने लिए बुरका लो तो हमने बुरका लेकर और फिर इस तरीक़े से मैंने उसको इम्तहान दिलवाया लेकिन अभी दो तीन पेपर ही हुए थे कि उसके वालिद को पता चल गया वो मेरे घर आ गए दरवाज़े पर और पर। उन्होंने मुझे धमकियाँ दी और डांट डपट की और कहा कि यानी धमकियाँ दे चले गए मेरी समझ में नहीं आया कि क्या किया जाए फिर मैंने अल्लाह से रुजू किया तो फिर मैंने क्या किया मैंने चादर ओढ़ी और मैं उनके घर पहुंच गई और मैंने घर के तमाम लोगों के दरमियान कहा कि मैं भाई से बात करना चाहती हूँ तो फिर वो आए तरफ से चेहरा बनाए हुए मैंने उन्हें उनसे कहा कि इल्म की अहमियत को समझाया मैंने कहा मैं ख़ुद दो बेटियों की माँ हूँ और मैं सैदानी हूँ मेरा नाम सैदा है तो आ, और आप इस चीज़ से बेफिक्र रहिए कि मैं आपकी बेटी को किसी गलत उसमें ले जाऊँ आप मुझे इजाज़त दे दीजिए कि जो बकाया पेपर रह गए हैं मैं आज़ादी से उसे दिलवाऊँ कुछ उनका दिल नरम हुआ और उन्होंने इजाज़त दे दी अब जब मैट्रिक कर लिया लड़की ने तो उसका आ गया रिश्ता ख़ानदान से वो मेरे पास आई रोती हुई कहने लगी कि बज्जू मैं जिस माहौल से निकलना चाह रही थी और चाह रही हूँ उसमें फिर मुझे धंसाया जा रहा है मैं नहीं करती उस लड़के से शादी और फिर वही झगड़ा लड़ाई वो फिर आ गए मेरे पास कहने लगे देखा बज्जू जिस जिस बात को मैं डरता था वही फिर पेश आई है इसके अंदर इतने हमारे यहाँ तरीक़ा नहीं है कि लड़कियाँ जवाब दें लड़कियों से कहा जाता है तुम्हारी शादी हो रही है और वो सर झुका के चली जाती है मैंने उन्हें बताया कि यह गलत तरीक़ा है लड़की की मर्ज़ी शामिल होनी चाहिए खुशी के साथ और आप उसको अभी फोर्स मत कीजिए उसने अभी मैट्रिक किया है और थोड़ा सा वक्त दीजिए क्योंकि अभी वो मजदूर पढ़ना चाह रही है तो फिर इस तरीक़े से उसने वालद को मैंने इस तरह कायल किया कि वो मान गए और फिर उस लड़की को मैंने इंटरव्यू भी करवाया करवा दिया इंटर अब उसके जाहिर उसकी हिम्मतें खुल गई और इंटर के बाद फिर उसने बी का किया और रिश्ते को इनकार कर चुकी थी उसके तो जो भी रिश्ता आया उसने इनकार किया लेकिन एक रिश्ता फिर कुछ दो तीन बरस में ऐसा आया जो मास्टर था लड़का और बड़ी अच्छी जॉब कर रहा था और फिर मुझे बुलाया गया उसके लिए तमाम मैंने रसूमा में हाँ करने से लेकर रुखसती तक तमाम उसमें मैंने हिस्सा लिया और वो लड़की अपने घर जा के बड़े अच्छे तरीके से बस गई तो यानी बात कहाँ से शुरू हुई थी इल्म से शुरू हुई थी कि हमारे यहाँ पढ़ाने का रवाज नहीं है तो जब इंसान पढ़ता है इल्म हासिल करता है तो उसके ऊपर शूर के आदही के दरवाज़े खुलते हैं उसको दुनिया की अच्छी और बुरी बातें मालूम होती हैं बेशक वो ज़माना बहुत खूबसूरत था सुबह सुबह औरतें गुलाब के और मोती के फूलों से चमेली के फूलों से अपने आप को सजाया करती थी बेहतरीन लिबास पहनती थी और ख़ानदान घर का हर फर्द इस्तेमाल करता था गिलौरियाँ बना बना के पेश की जाती थी मेहमानों को लेकिन अगर कुछ नहीं था तो ये नहीं था इसलिए मेरी दुआ है कि परवरदिगार हमारे या या परवरदिगार आलम हमें तोफ़ी कतः फ़रमाएँ कि हम इल्म की राहों पर नामजद रहें आखिरी दम तक व आखिर दावाना अलहदिलमी वसला तो वसलाम खैरसलीम वाल तयबी ताहिरीन अपनी मेज़बान को इजाज़त दीजिए खुदा हाफिरफिया मान लिया